दादी नानी के बताए गए खांसी के घरेलू उपाय। सौंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3-4 बार करें। तुरंत फायदा होगा। गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है और खांसी भी कम होती है। तुलसी पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 नग काला मुनक्का, 6 ग्राम गेहूं के आटे का चोकर, 6 ग्राम मुलहट्टी, 3 ग्राम बनफाशा के फूल लेकर 200 ग्राम पानी में उबालें। जब आधा रहने पर ठंडा कर छान लें। फिर गरम करके बताशे डालकर रात को सोते समय गरम गरम पी जाए और चादर ओढ़कर सो जाए। अथवा हवा से बचे, कैसी भी खुश्क खांसी हो ठीक हो जाएगी। काली मिर्च, हरड़े का चूर्ण तथा पीपली का काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार लेने से खांसी जल्दी दूर होती है। 1 चम्मच शहद में पीसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद एवं चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। मूली का रस और दूध को बराबर मिलाकर 1-1 चम्मच दिन में 6 बार लेने से शीघ्र ही लाभ मिलता है। हींग, काली मिर्च और नगर मोथा को पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर गोलियां बना लें। प्रतिदिन भोजन के बाद 2 गोलियों का सेवन करने से खांसी और कफ में लाभ मिलता है। 1 चम्मच अजवाइन एवं हल्दी मिलाकर गर्म कर लें। फिर इसे ठंडा होने के बाद शहद मिलाकर पीने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। खांसी होने पर सेंधा नमक की डली को आग पर अच्छे से गर्म कर लीजिए। जब नमक की डली गर्म होकर लाल हो जाए तो तुरंत आधा कप पानी में डालकर निकाल लीजिए। उसके बाद इस नमकीन पानी को पी लीजिए। ऐसा पानी 2 या 3 दिन सोते वक्त पीने पर खांसी समाप्त हो जाती है। शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही ठीक हो जाती है। दोस्तों, आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके लिए ये हेल्पफुल रही होगी। इसी तरीके की और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।